स्वागत है आपका एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एयरप्लेन मोड ऑन करके ऑफ करने के बाद आपकी इंटरनेट स्पीड में इंप्रूवमेंट्स देखने को क्यों मिलते हैं। माइनर ही सही पर इंप्रूवमेंट्स देखने को क्यों मिलते हैं, ये क्वेश्चन बहुत आजकल आ रहा है, तो इसलिए मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बना दूँ। इसके पीछे का रीज़न बहुत सिंपल है। होता यूँ है कि जब आप कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हो जो डेटा यूज़ कर रहा है, ठीक है, सिर्फ वही एप्लीकेशन इकलौता एप्लीकेशन है जो आपका डेटा यूज़ कर रहा है। आपके बैकग्राउंड में भी बहुत सारे एप्लीकेशन रन कर रहे होते हैं और ये एप्लीकेशन पे आपका डेटा यूज़ करते रहते हैं, तो इससे आपकी नेट की स्पीड रिड्यूस हो जाती है। तो आप ऐसे में अगर आप एयरप्लेन मोड ऑन करके ऑफ करते हो तो जो बैकग्राउंड के जितने भी एप्लीकेशंस हैं उन सब का डेटा यूजेज रेस्ट्रिक्ट हो जाता है थोड़ा टाइम के लिए, और जो आपका ऑफिशियल एप्लीकेशन है उसका भी डेटा यूजेज रेस्ट्रिक्ट हो जाता है। तो आपकी इंटरनेट स्पीड को थोड़ी बूस्ट देखने को मिलती है, पर ये हमेशा के लिए नहीं, थोड़े टाइम के लिए होती है। एयरप्लेन मोड ऑन करके रखने से बस थोड़ा टाइम के लिए आपके इंटरनेट स्पीड को बूस्ट मिलेगा। अगर आपको हमेशा के लिए आपके इंटरनेट स्पीड को बूस्ट चाहिए तो अब मैं आपको कुछ टिप्स दे रहा हूँ, आप ये टिप्स फॉलो कर सकते हो। पहली टिप ये है कि आप वो ऐप्स के बैकग्राउंड डेटा यूजेज को रेस्ट्रिक्ट कर सकते हो जो फालतू में आपके बैकग्राउंड डेटा यूज़ करते रहते हैं। वो आप सेटिंग्स में जाके कर सकते हो ताकि वो ऐप्स तभी डेटा यूज़ करें जब आप उन ऐप में जाओ। अब ये जो अगली ट्रिक है ये बहुत अच्छी ट्रिक है जियो यूज़र्स की, और दूसरे ऑपरेटर्स का मुझे नहीं पता, शायद काम कर जाए, ये मुझे अच्छे से नहीं पता दूसरों पे काम करता नहीं करता, पर जियो पे ज़रूर काम करता है। होता यूँ है कि अगर आपका जियो में स्पीड कम आ रहा है तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप कॉल कर सकते हैं किसी को, और तब आपकी इंटरनेट स्पीड बढ़ जाती है और आपको पहले से तो अच्छी स्पीड ही मिलती है। यही थे कुछ ट्रिक्स जिससे आप अपनी इंटरनेट स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको ये बता दिया कैसे आप एयरप्लेन मोड ऑन करके ऑफ करने के बाद इंटरनेट स्पीड को अपनी बढ़ा सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को वायरल कर दें।